घड़ा वर्सेस फ्रिज। मैं हूँ घड़ा, मैं हूँ फ्रिज। मेरा आविष्कार 1918 में हुआ था और मेरा आविष्कार कब हुआ तुम सोच भी नहीं सकते। जो घड़े का पानी पीता है वो लाइक करो और कमेंट में एक बार हैशटैग घड़ा लिख दो, और जो फ्रिज का पानी पीता है वो सब्सक्राइब करो और 2 बार हैशटैग फ्रिज लिख दो। मैं घड़े से ज़्यादा पानी को ठंडा कर सकता हूँ, साथ में आप लोग मेरे में बर्फ़ भी बना सकते हो। हालांकि मैं पानी को ज़्यादा ठंडा नहीं कर सकता, मेरा पानी टेस्ट में बहुत अच्छा होता है। मैं पानी को ठंडा करने के साथ साथ भोजन को भी फ्रेश रखता हूँ। मुझे खरीदने के लिए आप लोगों को देने पड़ेंगे कम से कम 10,000 रुपये, लेकिन मुझे खरीदने के लिए तुम्हें देने होंगे कम से कम 150 रुपये। यह देखो गूगल ने भी कहा है फ्रिज के पानी पीने से कौन कौन सी बीमारियां हो सकती है। चलो अब हम गूगल पे सर्च करते हैं कि घड़े का पानी पीने से क्या होता है।